Good morning, children. Today we will learn from sound of I. I sound कैसा pronounce करना है? E. E. How can we pronounce I? E. Okay. From I sound we will learn complete the following. From I sound we will learn complete the following. Complete the following means क्या रहेगा? एक वर्ड हम लोग बनाना है, अलग अलग लेटर्स को, डिफरेंट लेटर्स को हम लोग एक शब्द बनाना है, वर्ड बनाना है. ओके, इन दिस डेज वी आर लर्निंग ई साउंड वर्ड्स. यस, ई साउंड वर्ड्स हम लोग, ई मीन्स आई को हम लोग क्या बोलेंगे? ई. ओके, इसमें से हम लोग 2 लेटर वर्ड्स में क्या सीख गया? ई ना इन, ई गा इग, ई पा इप, ई टा इट, ईडा इड, ईबा इब. ओके, ये 2 लेटर वर्ड्स को हम लोग सीख गए. ये 2 लेटर वर्ड्स के साथ इनमें हम लोग क्या ऐड कर सकते हैं? क्या लेटर ऐड कर सकते हैं? पी. पा इन पिन, पा इन पिन हम लोग अभी साथ में लिख दिया. ये घर पर देखिएगा, हम लोग इसको इन को हम लोग पा ऐड किया. पा ई ना पिन, पा ई ना पिन. ओके, नेक्स्ट टा, टा भी ऐड किया. टा ई ना टिन, टा ई ना टिन. इस प्रकार का इग, ई गा इग, इग को हम लोग क्या वर्ड, क्या लेटर ऐड किया चिल्ड्रन? फा. फा ई गा फिग, वा ई गा विग, फा ई गा फिग, वा ई गा विग. नेक्स्ट ई पा इप. ओके, इप को हम लोग कौन सा लेटर ऐड किया? एल. एल ला, ला ई पा लिप, ला ई पा लिप. एंड वन मोर वर्ड में हम लोग जेड को ऐड किया. ज ई पा जिप, ज ई पा जिप. ओके, नेक्स्ट इट. इट के साथ हम लोग क्या वर्ड बना सकते देखेंगे. क ई टा किट, क ई टा किट. स ई टा सिट, स ई टा सिट. नेक्स्ट इड के साथ क्या वर्ड बनेगा? का ई डा किड. इड के साथ हम लोग के को और एल को ऐड किया. का ई डा किड, ला ई डा लिड, ला ई डा लिड. और इसको हम लोग देखेंगे इब के साथ और क्या बना सकते हैं? ब ई बा बिब. और एक वर्ड भी बना सकते हैं, रा ई बा रिब. ओके, रा ई बा रिब, रा ई बा रिब भी बना सकते हैं. ओके, फिर एक और बार हम लोग पढ़ेंगे चिल्ड्रन. ई ना इन, इनमें प इन पिन, टा इन टिन. एंड इग में फा इग फिग, वा इग विग. एंड इप में ला इप लिप, जा इप जिप. एंड इट में का इट किट, स इट सिट. इड में का इड किड, ला इड लिड. इब में बा इब बिब, रा इब रिब. इस प्रकार का आप लोग 2 लेटर वर्ड्स एंड 3 लेटर वर्ड्स को आप लोग कंप्लीट कर लीजिए. कंप्लीट द फॉलोइंग में आप लोग 3 लेटर वर्ड्स को लिख लीजिए. ओके चिल्ड्रन.